कि मैं किक मार रहा हूँ, देखो किक काम नहीं कर रही, मतलब किक बिल्कुल फ्री जा रही है। मैंने इसका मैग्नेट कवर ओपन किया, मैग्नेट साइड में देखते हैं कोई सामान टूटा हुआ तो नहीं है, क्योंकि किक बिल्कुल फ्री हो रही थी। तो मैंने इसका ये टेंशनर निकाला और टेंशनर पे देख रहा हूँ तो इसमें पहले से ही काम हुआ पड़ा है, जो टाइमिंग चैन का टेंशनर होता है। ये देखो ये टेप वगैरह इसमें लगा हुआ है, वेल्डिंग हो चुकी है इस टेंशनर में। इसका जो हेड है, हेड में नए वाल लगा रहा हूँ मैं। अब इस वाल को लगाना कैसे है, जो सारा खेल होता ना वाल का, वाल में ही है। मैं आप लोगों को आगे वीडियो में बताऊँगा किस तरीके से वाल की सेटिंग करना है। बहुत बढ़िया तरीका आप लोगों को आगे मैं वीडियो में बता दूंगा। और उसके बाद में इसका जो रॉकर है, अब रॉकर को कैसे सेट करना है, क्योंकि रॉकर पे होती है स्प्रिंग, स्प्रिंग रॉकर पे साथ में स्प्रिंग भी लगाना पड़ता है। तो स्प्रिंग ये जो लगी हुई है चेक करो, ये स्प्रिंग इस तरीके से दोनों तरफ स्प्रिंग होता है, दोनों रॉकर में ये स्प्रिंग लगी होती है। और उसके बाद जो इसका ये वाशर है, 4 वाशर होते हैं ना हेड के, 4 वाशर स्टड वाले, ये मुझे कमेंट्स करके बताना ये वाशर लगता किस जगह पे है, ये वाला। बाकी 3 सेम होते हैं, एक अलग होता है। इसका जो टाइमिंग टेंशनर मैं डाल रहा हूँ बिल्कुल ओरिजिनल टाइमिंग टेंशनर है, ये चेक करो, प्राइकॉल का ओरिजिनल। और ये जो निकला हुआ है इसमें से ये भी सेम, मतलब सेम है, बिल्कुल ओरिजिनल है ना, टेंशनर बिल्कुल ओरिजिनल। बाइक में मारते हैं सेल्फ, फर्स्ट क्लास बिल्कुल बाइक स्टार्ट हो गई। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज आई हुई है मेरे पास टीवीएस की विक्टर 3 वाली बाइक है। और ये बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है, चलते चलते इंजन से आवाज़ आई है खट खट करके, और उसके बाद ये बाइक स्टार्ट नहीं हुई है। किक बिल्कुल फ्री है, ये चेक करो, किक बिल्कुल फ्री है, किक पे कोई लोड नहीं पड़ रहा। मतलब जब हम किक को मारते हैं, देखो हाथ से मैं मार रहा हूँ किक, मतलब कंप्रेसर इसका पूरा ख़त्म हो चुका है, मतलब कंप्रेसर है ही नहीं, तो किक सिर्फ काम ही नहीं कर रही। इसका जो स्पार्क प्लग है वो लगा हुआ है, ये मत सोचे कि स्पार्क प्लग निकला हुआ है, चेक कर आता हूँ, ये देखो ये स्पार्क प्लग लगा हुआ है। और बाइक में इंजन से आवाज़ आई है सिर्फ, और उसके बाद बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसका प्लग में जो करंट है, करंट भी कहाँ से आएगा जब इंजन काम ही नहीं कर रहा। मतलब किक मार रहे हैं तो किक बिल्कुल फ्री है, ये चेक करो, बिल्कुल फ्री है। तो चलो इसका जो स्पार्क प्लग लगा हुआ है इस साइड में आते हैं, और एक बार इसको मैं लगा देता हूँ। और देखो चाबी को ऑन करता हूँ, चाबी ऑन है, सेल्फ नहीं मारूंगा, किक मार रहा हूँ। देखो ये किक ही नहीं लग रही है, किक लग ही नहीं रही, बाइक स्टार्ट ही नहीं हो। तो अभी ये बाइक स्टार्ट नहीं है, किक मार रहा हूँ, किक बिल्कुल फ्री जा रही है, इंजन नहीं घूम रहा है, इसी वजह से बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है। तो अब इसमें करना क्या है, आप लोग वीडियो फुल देखना, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। ये चीज़ वीडियो में देखना कि मैं इसमें कर क्या रहा हूँ, मतलब खोल क्या रहा हूँ, क्या इसमें मैं चेंज करूँगा। बहुत जगह पे ये चीज़ देखा है कि थोड़ा सा काम होता है तो इंजन खुल जाता है पूरा। तो आप लोगों को वीडियो में ये देखना कि मैं इसमें कर क्या रहा हूँ, कौन सा सामान चेंज कर रहा हूँ, ऐसा होने पे बाइक पे क्या करना चाहिए और क्या चेंज करवाना चाहिए, क्या नहीं करवाना चाहिए। वीडियो फुल देखना, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। और वीडियो को लाइक नहीं करते हो, वीडियो को लाइक कर देना। और सब्सक्राइब तो करते ही नहीं हो यार, सब्सक्राइब कर दिया करो। जितने लोग मेरी वीडियो देखते हैं ना, उसमें से मुझे लगता है 10 ही % लोग सब्सक्राइब करते हैं। इससे लंबी होगी वीडियो, लेकिन वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो मैं इसका मैग्नेट कवर पहले ओपन कर लेता हूँ। मैग्नेट कवर खोल के देखते इसमें क्या सीन हुआ है, इंजन काम क्यों नहीं कर रहा है। तो मैंने सारे बोल्ट ओपन किया। अब इसके बाद इसका जो ऑयल है ना वो निकलने लगेगा। जब आप मैग्नेट कवर खोलोगे तो ऑयल निकलने लगेगा। नीचे खाली डब्बा रख लेना। उसके बाद ये जो मैग्नेट की वायर होंगी इस जगह से, इस सारी वायर को निकाल देना है। 2 कपलर और एक 3 हैं, और ये न्यूट्रल की। इतना निकालने के बाद इसका जो मैग्नेट कवर है वो आ जाएगा बाहर। चलो इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ, साइड में रखते हैं इसको। और इसके मैग्नेट पे तो मुझे यहाँ पे भी कोई कमी नहीं दिख रही है। और अगर मैग्नेट चेक करें तो मैग्नेट पे भी कोई अभी यहाँ पे कमी मेरे को समझ में नहीं आई है। तो हो सकता है इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन टूट गई हो। अब मेरे ख्याल से ये देख, चेक करो, बिल्कुल फ्री घूम रहा है मैग्नेट। ये देखो इसकी टाइमिंग चैन या तो टूट गई है या तो उतर गई है, 2 में से एक हुआ है। देखो
मैग्नेट घूम रहा है, क्रैंक घूम रहा है, पिस्टन अप डाउन कर रहा है, लेकिन जो हेड है, हेड में जो वाल वगैरह लगे होते हैं ना, टाइमिंग से एडजस्ट होते हैं, कैम शाफ्ट लगी होती, कैम शाफ्ट नहीं घूम रही है। इसका टैंक खोल लेता हूँ मैं, सीट बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद ये कवर ओपन करते हैं और सारा कुछ पता चल जाएगा। तो चलो इतना करते हैं। पहले इसकी जो टैंक थी वो मैंने निकाल दिया, सीट निकाल दिया, पैनल खोल दिया है। हेड का जो 4 बोल्ट है टापा का, वो भी मैंने 4 बोल्ट 8 नंबर की टी से खोल दिया है। अब इसके बाद इसका जो टापा है वो मैं बाहर निकाल लेता हूँ, मतलब हेड का जो कैप है इसको बाहर निकाला तो देखा मेरे को तो दिख गया, टाइमिंग चैन उतर गई है। ये चेक करो, ये हेड का इसका कवर और इसकी जो टाइमिंग चैन है वो उतर के अलग पड़ी हुई है। यहाँ से कैम शाफ्ट काम नहीं कर रहा है इसका, ये चेक करो, काम नहीं कर रहा है। तो इसकी जो टाइमिंग चैन है, टाइमिंग चैन उतरने की वजह से ये बाइक अब स्टार्ट नहीं हो रही है, किक बिल्कुल फ्री है। इसका कैम शाफ्ट मतलब हेड तो काम ही नहीं कर रहा है, टाइमिंग चैन ही नहीं घूमेगी तो हेड कहाँ से काम करेगा, इसीलिए मैग्नेट बिल्कुल फ्री घूम रहा है। तो अब जो है इसका मैग्नेट खोलते हैं, टाइमिंग चैन को बाहर निकालते हैं। पहले मैग्नेट खोल के टाइमिंग चैन को बाहर निकालते हैं, उसके बाद इसका हेड चेक करेंगे, हेड में तो कोई कमी नहीं हो। मैग्नेट का बोल्ट मैंने ओपन कर दिया, मैग्नेट भी पुलर से बाहर निकाल लिया है। अब इसका मैग्नेट कंप्लीट बाहर निकाल लेता हूँ। देखो जब जो है ना टाइमिंग चैन इसकी उतर गई है, चलते चलते खट खट की आवाज़ आई, मतलब खट खट की आवाज़ आई है इंजन से, कस्टमर से मैंने पूछा था। उसके बाद बाइक स्टार्ट नहीं हुई, टाइमिंग चैन इसकी उतर गई, उतरने की वजह से किक बिल्कुल फ्री हो गई, बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही है। दूसरी चीज़ ये भी हुआ होगा कि जैसे टाइमिंग चैन इसकी उतरी होगी, है ना, समझ रहे हो ना, उतरी होगी, इसकी टाइमिंग आउट हुई होगी, और टाइमिंग आउट होने के बाद इसके जो वाल है ना, वाल बैंड हो सकते हैं। तो पहले मैं इसकी टाइमिंग चैन निकाल लेता हूँ, उसके बाद में चेक करेंगे वाल चेक करना बहुत ज़रूरी। कभी भी अगर टाइमिंग चैन चलते चलते उतर गई हो तो वाल ज़रूर चेक कर लेना। चलो इसकी टाइमिंग चैन हो गई है बाहर, टाइमिंग चैन बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, चेक करो बिल्कुल ख़राबी है। ये पहले भी काफ़ी ज़्यादा इंजन में आवाज़ रही होगी, लेकिन ये चलते चलते उसके बाद उतर गई है। जब बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो टाइमिंग चैन उतर जाती है। अब इसका टाइमिंग टेंशनर देखो, मैंने खोला है, ये टाइमिंग टेंशनर निकाला, यहाँ पे काम हुआ पड़ा है। देखो टाइमिंग टेंशनर पे इस पे टेप लगा हुआ है, उसके बाद इस पे वेल्डिंग भी है, नट एक वेल्डिंग अलग से कर देते हैं जो लोग। ये देखो ये टेप पता नहीं क्यों लगा दिया था, मेरे तो ये नहीं समझ में आ रहा। इसका जो टेंशनर है पूरा ख़राब हो चुका है, एक्सपायर हो चुका है। इस टेंशनर की ख़राब होने की वजह से बाइक की चैन बिल्कुल लूज हो गई और चैन उतर गई। ये देखो यही सारा खेल है इसी में। ये देखो टाइमिंग टेंशनर पूरा ख़राब है। अब टाइमिंग टेंशनर ख़राब होगा, यही टाइमिंग टेंशनर टाइमिंग चैन को टाइट रखता है, और जब यही ख़राब हो जाएगा तो टाइमिंग चैन आउट होगी और टाइमिंग चैन उतर जाएगी। अब जैसे ही टाइमिंग चैन उतरेगी इसके वाल बैंड हो जाएंगे। तो अभी टेंशनर तो ये ख़राब हो चुका, बस टेंशनर का खाली खेल था। टेंशनर अगर ठीक काम करता तो अभी भी ये जो चैन है ना नहीं उतरती और बाइक चलती। टेंशनर ख़राब है। कभी भी इंजन से अगर आवाज़ आ रही है टाइमिंग चैन की तो सबसे पहले टेंशनर चेक कराना, टेंशनर ठीक है या नहीं, उसके बाद टाइमिंग चैन चेंज करा देना। चलो टाइमिंग चैन नहीं डालना तो टेंशनर भी नया डाल देंगे। मैं इसमें जो टाइमिंग चैन डाल रहा हूँ ना वो बिल्कुल ओरिजिनल है, जेन्युइन टीवीएस की। ये चेक करो, ये टाइमिंग चैन है। मैं इसकी टाइमिंग चैन लगा ही रहा था, अभी देख लो आप लोग, लगा ही दिया था, लेकिन मेरी अचानक से ना नज़र पड़ी यहाँ पे, कहाँ पे, रॉकर पे। रॉकर इसका जो है ना ये वाला चेक करो, गैप देखो, देख रहे हो कितना ज़्यादा। ये देखो ये गैप, इसका ये वाला वाल बैंड हो गया है। जो अपना साइलेंसर साइड का वाल होता है ना ये बैंड हो चुका है, और जो अपना कार्बोरेटर के वाल हैं दो वो ठीक हैं, ये वाला वाल बैंड हो गए, इसीलिए इतनी ज़्यादा प्ले हो गई इसमें। और इधर वाला चेक करूँ ना तो ये देखो ये बिल्कुल ठीक है, ये दो वाल तो बिल्कुल ठीक हैं, इसमें गैप ज़रा सा भी नहीं है।
और वहीं पे अगर इस साइड वाले की बात करें ना तो ये पूरा गैप हुआ पड़ा है, इसका हेड खोलना पड़ेगा। तो फटाफट से हेड ओपन कर लेते हैं, वापस से टाइमिंग चेन निकाल लेते हैं, हेड ओपन करते हैं। हेड खोल के मैं आप लोगों को इसका जो वाल है वो दिखाता हूँ, बैंड ही हुआ है वाल। अभी मैंने इसका हेड ओपन कर दिया है, तो ये रहा इसका पिस्टन। पिस्टन पे कोई भी डैमेज नहीं हुआ है, ये चेक करो, पिस्टन इसका डैमेज नहीं, सिर्फ इसको हम क्लीन कर देंगे। और उसके बाद इसका हेड ये रखा हुआ है, हेड को मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। इस पर जो मैंने बताया था ना कि एग्जॉस्ट साइड वाला वाल बैंड हुआ है, तो आप लोग देख सकते हो, ये चेक करो, ये देखो एग्जॉस्ट साइड वाला वाल ये बैंड हो चुका है पूरा। और जो कार्बोरेटर साइड वाले हैं वो दो ठीक हैं, ये इसीलिए तो इतना ज़्यादा गैप है, ये देखो गैप है ना काफ़ी ज़्यादा इसमें, ये रॉकर में ये इसको ऐसे ही फिट करूँगा तो भी कोई मतलब वो नहीं होगा, बाइक स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि वाल ही ख़राब है, वाल बैंड है, और फिट करने के बाद भी बाइक स्टार्ट नहीं होगी। ये सारा चीज़ चेक कर लेना कभी भी जो टाइमिंग चेन अगर उतरती है तो ये वाल नए चेंज करना पड़ेगा। चलो इसके जो वाल हैं वाल नए चेंज करते हैं, नए वाल इसमें फिटिंग करते हैं। सारा सामान मैं लेके आ गया हूँ, हेड पे वाल भी मैंने नए ग्रीन करवा लिए हैं, सारा सामान क्लीन है। और ये इसका हेड भी बढ़िया तरीके से क्लीन है। ये 3 वाल इसमें चेंज हुए हैं, मतलब अगर सोच रहे हो आप लोग कि एक ही वाल चेंज हुआ है, नहीं, तीनों वाल एक साथ में आते हैं और तीनों वाल को हमने नया चेंज करवा के ग्रीन करवाया है। इसके बाद फिटिंग करते हैं। इसका जो टाइमिंग टेंशनर है वो ये है, ओरिजिनल टाइमिंग टेंशनर ये है, नया टेंशनर। 4 ये ऑयल सील हैं, जो वाल की वाल सील होती हैं, 3 ही लगेंगी, 1 बचेगी। और ये 3 वाल हैं, ये देखो ये वाला वाल बैंड हुआ था ये। अब ये एक सिंगल 1 पीस नहीं आएगा, तीनों एक साथ लेना पड़ता है, तीनों हमने नए चेंज करा दिए हैं। और अब बाकी के इसकी जो टाइमिंग चेन है वो तो मैं दिखा ही चुका हूँ आप लोगों को। चलो अब इसका हेड फिटिंग करते हैं, कंप्लीट करते हैं हेड को। वाल फिटिंग करने का तरीका जो है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो ये 3 वाल ग्रीन करवा के मैं लाया हूँ और तीनों को इसी तरीके से लगे रहना है, मतलब लगे ही रहने देना है, कोई भी वाल निकालना नहीं, एक एक वाल निकालना और एक एक वाल फिटिंग करना है। जो जहाँ पे वॉल्व लगा हुआ है उसी जगह पे वॉल लगाना। ये तो बड़ा है तो कार्टर साइड में इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये 2 वाल बिल्कुल सेम आते हैं। तो ग्रीन जिधर जो लगे हुए हैं, मतलब ये वाला हमने ग्रीन करवाया तीनों वाल पे, तो एक वाल को निकालेंगे, ये इसको साइड में रखेंगे और ये एक लगा रहने देंगे। इससे ये पता चल जाएगा कि हमारा वाल कौन सा किस जगह पे ग्रीन हुआ है। अगर हमने पलटी कर दिया तो वाल लीकेज बताने लगेगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। जो वाल आप लोग ग्रीन करवा के लाए हो वो वालों को कभी निकालना नहीं और क्लीन नहीं करना उसको, ये सारा कुछ जो है ना लगे लगे क्लीन करना। उसके बाद सबसे पहले एक वाल सील लगाते हैं, वाल सील एक लगा देता हूँ मैं इस जगह पे, ये मैंने वाल सील बैठा दिया है। अब इसको मैं पलटी कर लेता हूँ, एक वाल लेता हूँ और इसको मैं ऑयलिंग कर लेता हूँ। एक वाल लगा हुआ है छोटा वाला, उसको मैंने नहीं निकाला है, क्योंकि वाल अगर पलटी हो गए तो वाल लीकेज हो जाएंगे और लीकेज बताने ही लगेंगे और फिर कंप्रेसर डाउन हो जाएगा। तो ये वाल लगा रहने तो मैं इसको इसमें लगा देता हूँ ये, क्योंकि ये इसी का है। अब इसको मैं साइड में रख दूँगा, अब कोई प्रॉब्लम नहीं, अब आराम से वॉल को लगा सकते हैं। अब इधर उधर होने का कोई चांस ही नहीं है कि वाल इधर वाला उधर लग गया, उधर वाला इधर लग गया। अब इसको बैठाने का तरीका बिल्कुल सेम, स्प्रिंग डालेंगे और ये वाशर इसका 1-2 यहाँ पे कट वाले लॉक, ये स्प्रिंग के नीचे एक वाशर लगता है, उसका भी ध्यान रखना। वो मैंने लगा दिया तो वो नहीं निकला था, वो लगा हुआ है। चलो इन दोनों लॉक को मैं इसमें बैठा लेता हूँ, ये इसको इसके ऊपर रखेंगे सिंपल सा बस। अब इसमें 2 फिंगर की मदद से इस लॉक को मैं बैठा दूँगा। नीचे बॉक्स पाना लगाया हुआ वाल पे लगाया हुआ, ताकि वाल नीचे ना जाए, और 2 फिंगर की मदद से इसको मैं बैठा सकता हूँ। ये देखो लॉक बैठ गया, वाल का लॉक बैठ गया, वाल एक कंप्लीट हो गया। अब इसी तरह के मैं सारे जो वॉल है वो कंप्लीट कर लेता हूँ। ये देखो फिटिंग हो गया। हेड मैंने कंप्लीट कर लिया, जो वॉल थे वॉल मैंने तीनों सेट कर दिए हैं। देखो चेक करो, तीनों वॉल सेट हो गए। अब रॉकर सेट करते हैं। अब रॉकर कैसे सेट करना, क्योंकि रॉकर पे स्प्रिंग होती है,
जो रॉकर जिस साइड से निकाला था मतलब वो तो अलग ही पता चल ही जाएगा। ये रॉकर पे स्प्रिंग होती जो इस साइड का, डबल वाल जिधर है उधर का रॉकर अलग है और सिंगल रॉकर जो उधर का वो अलग है। तो इसको मैं सबसे पहले यहाँ से पिन निकालता हूँ, ये पिन को बाहर निकाल लेते हैं। ये स्प्रिंग इस तरीके से लगी हुई ना, ये बस स्प्रिंग को छेड़ना नहीं है। यहाँ पे थोड़ी सी ऑयलिंग करते हैं ये, और इसको बिल्कुल आसान से इस जगह पे हम बैठा देंगे। स्प्रिंग लगी हुई है, देखो स्प्रिंग को मैंने छेड़खानी नहीं किया। आप लोग ये स्प्रिंग देख के भी काम कर सकते हो कि अगर बाई चांस निकल गई स्प्रिंग है तो स्प्रिंग कैसे लगी हुई है इस वीडियो में मैंने दिखाया है, स्प्रिंग कैसे लगी हुई है। बाकी इसकी पिन लगा देते हैं और ये पिन बस बैठ गई। अब ये बोल्ट को खोल लेते हैं ये, और अब दूसरी वाली स्प्रिंग और रॉकर ये चेक कर रहे हो ना, देखो ये स्प्रिंग कैसे लगी हुई है चेक करना। अब किस साइड में लगी हुई है ये भी देख लेना, लेफ़्ट में चले या राइट में लगी हुई है। तो यहाँ से हमारी अगर देख रहा हूँ तो मैं लेफ़्ट में ये लगी हुई है स्प्रिंग। इस बोल्ट को मैं लगा लेता हूँ वापस से, और अब जो है ये सेट करते हैं इसको इस जगह पे, थोड़ी सी ऑयलिंग कर लेते हैं इस पर। ठीक है, अब लगा देते हैं इसको, बैठ जाएगा आराम से, बैठाना है बिल्कुल इजी। हाँ बैठ गया। अब इसका पिन वापस से मुझे लगा देना है। अब बोल्ट को खोल लेते हैं। अब इसके ऊपर जो प्लेट लगती है ये वाली प्लेट, ये इसी पे स्प्रिंग बैठेगी, ये दो स्प्रिंग। तो इसको मैं ऐसे, नहीं गलत लग रहा है, एक मिनट, इस साइड में ये बोल्ट है ना दो, यहाँ पे बैठेगा। ठीक है, ये बैठाया मैंने। अब दूसरी वाली जो स्प्रिंग है वो ऐसे हाथ से तो नहीं बैठेगी, इस पर स्क्रूड्राइवर लगा देना और बस ऊपर उठाना है, ये बैठ गई। इसको यहाँ पे लाना है, सेंटर मिलाना है। उसके बाद इसके जो दो बोल्ट होंगे 12 नंबर के बोल्ट वो लगा देना है। ये दो बोल्ट होते हैं इसके, इसको लगा के टाइट कर देना है। इसका मैंने पिस्टन जो था क्लीन कर लिया जितना मेरे से हुआ। इसकी पैकिंग मैंने लगा दी है। पैकिंग जो लगाया है वो पुरानी ही पैकिंग लगाया है। पता है क्यों? क्योंकि ये पैकिंग बिल्कुल ठीक थी। 3 बॉन्ड ट्यूब लगाया बिल्कुल हल्की हल्की सी और लगा दिया। पिस्टन बिल्कुल टॉप पे है। पैकिंग मैंने इसलिए नहीं चेंज किया क्योंकि एक पैकिंग तो मिलती नहीं, पूरा सेट लेना पड़ जाता पैकिंग का। तो पैकिंग ठीक थी, बढ़िया थी, कोई दिक्कत नहीं होगी इस पैकिंग में। अच्छी पैकिंग है, ठीक ठाक है, तो लगा देना, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। सिर्फ एक ही पैकिंग है, कोई सब पैकिंग नहीं मैं लगा दे रहा हूँ। ठीक है, टाइमिंग चेन फंसी हुई है। इसका जो हेड है ना, हेड कंप्लीट कर लेते हैं। और जिसका टाइमिंग पैड लगा हुआ है, टाइमिंग पैड निकाल लेना अगर निकालना चाहो, ताकि टाइमिंग चेन आराम से बैठ जाए गरारी में, क्रैंक वाली। इसका मैंने हेड फिटिंग कर दिया है। अब ये जो 4 बोल्ट हैं ना, 4 वाशर हैं, एक पीतल का वाशर है, ये 3 वाशर सेम है और एक पीतल का वाशर है। तो मुझे कमेंट्स करके आप लोग बताना जो पीतल वाला वाशर है ये किस जगह पे लगेगा। अब आप लोगों को कमेंट्स करना है कि ये वाला जो वाशर है हेड पे किस जगह पे लगेगा। 4 जो स्टड हैं कौन से स्टड में लगेगा, पीतल वाला वाशर। इसके लिए आप लोगों को कमेंट्स करना है, ज़रूर करना है। बाकी 3 वाशर बिल्कुल सेम आते हैं, यही एक वाशर अलग आता है। तो ये कहाँ पे लगेगा आप लोगों को कमेंट्स करना है। हेड इसका कंप्लीट फिटिंग करते हैं, उसके बाद इसकी टाइमिंग मिलाते हैं। इसका मैंने हेड कंप्लीट फिटिंग कर दिया है, सारे बोल्ट हेड के लगा दिया है। इसका जो केम शाफ्ट इस तरीके से फ्री होना चाहिए, चेक करो। ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट है इस स्क्रू के सामने होना चाहिए। और इसकी टाइमिंग चेन ये रही। टाइमिंग को जो पिस्टन था इसका मैंने टॉप पे लिया हुआ था। पिस्टन पे तो कोई क्रैंक की टाइमिंग मिलाना नहीं पड़ेगा, फिर भी मैं आप लोगों को मैग्नेट लगा के दिखा दूंगा। चलो इसकी जो स्पॉकेट है वो मैं लगा लेता हूँ, फिर टाइमिंग दिखाता हूँ किस तरीके से मिलाई। टाइमिंग देख लेना भाई, टाइमिंग कैसे मैंने मिलाई हुई है। ये यहाँ पे ये टी दिख रही ना आप लोगों को, यहाँ पे लाइन दिख रही होगी, ये देखो ये लाइन, इसकी टी के बिल्कुल सामने रखना है इसको, मैग्नेट को, है ना ये। और यहाँ पे जो डॉट है, ये डॉट यहाँ पे लाइन दिख रही है, इस पे मिला देना है, इसकी टाइमिंग चेन मिल जाएगी। और अब बात करें इसका
ये पट्टी, तो ये पट्टी लगाना इस तरीके से, ये पिन के दबी रहे, मतलब पिन जो है इसी के अंदर रहे। चलो इतना कर लेते हैं। और जिसकी मैग्नेट की टी थी ना, मैग्नेट की टी मैंने इस जगह पे क्यों मिलाई हुई है चेक कराता हूँ। ये देखो मैग्नेट कॉइल है ये, और मैग्नेट कॉइल पे ये बोल्ट चेक करना, ये वाला, ये 17 नंबर का जो बोल्ट है, इसके बिल्कुल सामने टी आनी चाहिए मैग्नेट की, है ना। तो अगर मैं इसको लगा के चेक कर रहा हूँ तो यहीं पे ये बिल्कुल टी आ रही है, यहीं पे। चलो इसको लगा के कंप्लीट करते हैं, पैकिंग नई चेंज करते हैं और इसके सारे बोल्ट लगाते हैं। हेड का जो टॉप है वो लगाते हैं, रॉकर सेट करते हैं अगर लूज हुए तो। ये सारा कुछ कंप्लीट करते हैं। अभी इसका जो इंजन है कंप्लीट हो चुका है, बस टाइमिंग का जो टेंशनर होता है ना वो लगाना है, बाकी सारा कुछ लगा दिया है। चेक करो, हेड का टापा भी लगा के टाइट कर दिया, ये टेंशनर लगाना है, कॉइल प्लेट भी लगा दिया। और ये जो ख़राब था ये टेंशनर, टाइमिंग चेन तो नई चेंज कर दिया। ये टेंशनर है इसका, ओरिजिनल जेन्युइन टेंशनर। कभी भी टाइमिंग चेन अगर चेंज कर रहे हो तो साथ में ये टेंशनर ज़रूर चेंज कर देना। ये RTR 287 जो अपाची का टाइमिंग टेंशनर है ना, वही इसमें लगेगा, TVS में। ये जो अपनी विक्टर 3 वाल वाली है, और इसमें सामान क्या क्या निकलता है चेक करो। ये इसका टेंशनर है। नई टाइमिंग चेन डाल रहे हो तो टेंशनर ज़रूर डाल देना, और इसको एक बार चेक कर लेना निकाल के। काम कर रहा है ना, हाँ ठीक है, बढ़िया काम कर रहा है। चलो इसको वापस से चढ़ा लेते हैं। टेंशनर को मैंने वापस से लॉक कर दिया है। अब इसको लगाने से पहले यहाँ पे ओरिंग चेक कर लेना, ओरिंग लगी हुई है। और यहाँ पे प्राइकॉल ये चेक करो टेंशनर, और जो पुराना वाला है ना वो भी दिखा देता हूँ। ये देखो, ये पुराना वाला सेम टेंशनर, बिल्कुल ओरिजिनल। चलो अब इसको लगा के फिटिंग कर देते हैं। टाइमिंग टेंशनर टाइट कर दिया, और टाइमिंग टेंशनर को मैंने खोल दिया है, मतलब जो हमने लॉक किया था ना स्प्रिंग को, वो खोल दिया है। टाइमिंग टेंशनर आगे चला गया है। अब टाइमिंग टेंशनर का जो बाहर का बोल्ट और वो ओरिंग थी वो लगा देते हैं, इसको टाइट करते हैं। उसके बाद इसका जो स्पार्क प्लग है वो लगाते हैं, और बाइक को स्टार्ट करके देखते हैं। ये स्पार्क प्लग है, ये ओरिजिनल स्पार्क प्लग लगा हुआ, तो बाइक में स्पार्क प्लग लगा देते हैं। टाइमिंग टेंशनर लगा दिया है। बाइक में एक बार कंप्रेसर इसका चेक कर लेते हैं। ऑयल जो है मैंने लेवल कर दिया है, कंप्रेसर तो ठीक है। एक बार और किक मार के प्लग पे हाथ लगा के देखते हैं, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। अब इसका स्पार्क प्लग लगाते हैं, टैंक लगाते हैं। फाइनली ये बाइक हो चुकी है कंप्लीट, फिटिंग कर दिया सारा कुछ, टैंक, सीट, पैनल, इंजन, जो भी हमने खोला था सारा A to Z सामान फिटिंग कर दिया। जो सामान इसमें मैंने नया डाला है और क्यों डाला है, क्यों मेरे पास आई थी, सारा कुछ वीडियो में आप लोगों को मैंने बताया है। बाइक को स्टार्ट करते हैं। इंजन में कोई भी साउंड नहीं है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। बाइक को बंद करते हैं, एक बार सेल्फ से स्टार्ट करके दिखाते हैं। देखो फर्स्ट क्लास स्टार्ट, इंजन में कोई भी साउंड नहीं है, बिल्कुल बढ़िया साउंड। इसका साइलेंसर फटा हुआ है, इस वजह से थोड़ी आवाज़ कर रहा है। साइलेंसर फट फट कर रहा है ना, वो साइलेंसर है। बाकी इंजन में कोई भी साउंड नहीं है, बिल्कुल बढ़िया इंजन है। और ऑयल चेक करना है, जैसे कि हेड खोला था आपने, ऑयल चेक करना, ऑयल चढ़ रहा नहीं चढ़ रहा है। ये बोल्ट 10 नंबर का है, इसको खोल लोगे ऑयल निकलने लगेगा तो समझ लेना ऑयल चढ़ रहा है। अगर नहीं चढ़ रहा है तो फटाफट से ये ज़रूर चेक करना और इसे ठीक करना। ऑयल चढ़ना चाहिए हेड पे, इसका मैंने चेक कर लिया है, हेड पे ऑयल चढ़ रहा है। बाकी बाइक कंप्लीट हो चुकी है। तो फाइनली बाइक हो चुकी है कंप्लीट। बाइक का जो इंजन का साउंड है ना, वो बहुत बढ़िया साउंड है, बिल्कुल स्मूथ हो चुका है साउंड। और इसमें जो प्रॉब्लम हुई कैसे, चलते चलते बंद हो गई, खटखट आवाज़ आई थी, आप लोगों को मैंने वीडियो में बताया ये। अगर इसमें जब टाइमिंग टेंशनर पे काम हुआ था, वेल्डिंग हुई थी, टेप लगा हुआ था, उसी समय अगर इसमें टाइमिंग चेन पड़ गई होती ना नई, ये जो मैंने वाल डाला ना, ये वाल नहीं डालना पड़ता और कस्टमर के पैसे बच जाते।
बाकी चलो अपना अपना काम करने का तरीका है, मेरा तो बिल्कुल अलग है। वीडियो मैंने सारा कुछ बताया आप लोगों को, किस तरीके से हमने इसका इंजन ठीक किया, बाइक स्टार्ट नहीं थी। तो फाइनल बाइक हो चुकी है कंप्लीट, चला के चेक किया, देते हैं कस्टमर को ये बाइक और ये वीडियो को एंड करते हैं। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना, और मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।